4 लेन इधर है, 4 लेन उधर है। दिल्ली टू बम्बे एक्सप्रेसवे। ये देखो कैंटर गाड़ी, कैंटर गाड़ी को चेक करो, तीसरी लेन में चल रहा है। वो लेन मतलब कि कार और बस के लिए लाइन है। वो इमरजेंसी अपने को ओवरटेक करना तब बंदा कर सकता। देखिए उधर ही चल रहा है। जब चालान हो जाएगा पता तब चलेगा। देखिए तीसरी लाइन में चल रहा है बहुत देर से वो।